Namaste people, welcome to Shweta's Basket. My name is Shweta and this is my basket, which is packed with goodies like short stories, poems, book reviews, movie reviews, all absolutely fresh and original. Today, I would like to share something very special with you guys. On 19th September, it was my mom's birthday. And while it was a happy occasion, it was also a sad occasion because this is the first time that she's not with us. So, I would like to share an article that has been written by her younger brother, Shri Yatindra Singh. He's a senior advocate at Supreme Court and the ex-Chief Justice of Chhattisgarh. And he has written this article as a dedication to his sister, talking about their childhood. So I would like to share that article with you, not just to share the joy and the person that my mother was, but also as a fact that, you know, those of you out there who are lucky enough to have your parents in your life, spend time with them, talk to them about their childhood days, about their aspirations, their inspirations, their hobbies, what they liked and what they disliked. You know, because as kids, we are busy in our lives and we are busy in our studies, and then we get married and then we get busy in our families, and we sometimes forget that our parents had a life before they became our parents. So maybe just as a small gentle reminder that now is the time to spend with them, to talk to them, to pick up the phone, sit with them and, you know, enjoy their company while you are lucky enough to have that. Okay, so this article is in Hindi. So in the beginning, he talks about how my grandmother, after she had finished studying law from the Banaras Hindu University, she was, by the way, the first lady lawyer. And so once she finished her studies, law studies from Banaras Hindu University, she came back to Allahabad, and it was after that that my mom was born. And you know, it was 7 years after that that my mamaji was born. So he says that जीजी के आने के 7 साल बाद मैं आया, शायद यह अंतर ही हमारे बीच खास रिश्ता लेकर आया था. So 1950 और 1960 के दशक में, that's 1950 till 1960, यदि शाम को कोई घर आता तो उसे बरामदे में या खाने की मेज पर हम पहेलियां या फिर विज्ञान के किसी सिद्धांत पर बहस करते देखता. दद्दा, that is their father, and रज्जू भैया, he is the राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के चौथे सरसंचालक थे, ने साथ साथ सिविल लाइंस के में जमीन खरीदी और एक अहाते में ही मकान बनाया. अक्सर शाम को शाखा से लौटते समय वे भी इस बहस में शामिल होते थे. यही कारण था कि हम सब का प्रिय विषय विज्ञान रहा. लेकिन यह सोचना कि जीजी को केवल विज्ञान में रुचि थी गलत होगा. जीजी बहुआयामी व्यक्तित्व की धनी थी. उन्हें कला और विज्ञान दोनों में ही महारत हासिल थी. वे संगीत और नृत्य में भी निपुण थी. जीजी गिटार अच्छा बजाती थी. वे सिविल लाइंस में सीखती थी. एक दो बार मैं उन्हें लेकर वहां गया हूं. वे अक्सर घर में गिटार बजाया करती थी. मैं इसका साक्षी हूं. लेकिन मुझे यह नहीं मालूम था कि वे भरतनाट्यम भी अच्छा करती थी. मैंने उन्हें कभी नृत्य करते नहीं देखा. यह बात तो चित्रों और उनके सर्टिफिकेट से जानी. जीजी को अखिल भारतीय भरतनाट्यम प्रतियोगिता में पहला पुरस्कार भी मिला था. बचपन की एक घटना मुझे अभी भी याद है. हम एक ही स्कूल में पढ़ते थे. मैं केजी में रहा होऊंगा या फिर दूसरी कक्षा में. मुझे केजी में डबल प्रमोशन मिला था, इसलिए पहली कक्षा में मैं कभी रहा नहीं. एक दिन स्कूल में झूला झूलते समय मैं गिर गया. आंखों में कंकड़ भर गए. भैया लाल जो रिक्शा चलाते थे वही हमें स्कूल छोड़ने जाते थे और लेने का काम भी वही करते थे. तो जीजी ने मुझे गोद में लेकर रिक्शे पर घर ले आई. शायद देर होती तो आंखों में परेशानी हो सकती थी. दद्दा, जो उनके पिताजी हैं, तो हमेशा वकालत में व्यस्त रहे
या फिर अपने संघ के काम में, उनके पास हमारे लिए समय नहीं था। तो हम चार, अम्मा, जीजी, दादा और मैं, हमारा एक अपना ही रिश्ता था। अम्मा और जीजी का खास रिश्ता था कि वे हर फिल्म पहले दिन पहला शो देखती थीं। हाउ मेनी ऑफ अस कैन से दैट दैट वी हैव डन इट विद आवर मदर्स और वी हैव डन इट विद आवर डॉटर्स, आई वंडर। इस माँ बेटी ने जितना स्कूल, यूनिवर्सिटी के पीरियड काट कर फिल्में देखी हैं, शायद उतनी किसी ने न देखी होंगी। उस समय हम केवल अंग्रेजी पिक्चर ही देखते थे, जो या तो इतवार को सुबह 10 बजे या फिर शाम को 6 बजे लगती थी। इसलिए मेरे और दादा के लिए पीरियड कट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। लेकिन जब मैंने खेलना शुरू किया, तब अक्सर स्कूल या विश्वविद्यालय के पीरियड कट करना पड़ता था। उस समय हमें पीरियड कट करने से कभी भी मना नहीं किया गया। हाउ मेनी ऑफ अस कैन से दैट यू नो दैट वी लेट आवर चिल्ड्रन परस्यू एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज एट द कॉस्ट ऑफ यू नो देयर एजुकेशन, देयर स्टडीज। लाइफ हैज चेंज सो मच। जीजी के प्रिय कलाकार मनोज कुमार और साधना हुआ करते थे। 1960 के पहले भाग में साधना की फिल्म मेरे महबूब आई थी। यह अपने समय की बेहद लोकप्रिय फिल्म थी। इसमें सामने से साधना के बाल कटे थे, जिससे साधना कुछ अलग सी लगती थी। यह साधना कट जीजी और बहुत सी लड़कियों का प्रिय स्टाइल हो गया था। यह फिल्म निरंजन चौक में लगी थी, हमारे घर से बहुत दूर। यह मुस्लिम सामाजिक फिल्म थी और हमारा परिवार संघी। कितनी मुश्किल से जीजी और अम्मा यह फिल्म देख पाईं। मैंने यह फिल्म इस शताब्दी के शुरू में दूरदर्शन पर देखी। जीजी को फ़ोन मिलाया, फिर फिल्म और उसका प्रसिद्ध गाना मेरे महबूब तुझे मेरी मोहब्बत की कसम की चर्चा का सुखद अनुभव रहा। 1960 दशक के अंत में मनोज कुमार की फिल्म पूरब और पश्चिम बनी। इसकी कुछ शूटिंग इलाहाबाद में हुई है। मनोज कुमार और सायरा बानू इलाहाबाद आए थे। जीजी तो मनोज कुमार से मिलना चाहती थी। ले जाने के लिए मैं ही पकड़ा गया। जीजी के साथ होटल तक गया। बहुत भीड़ थी, बड़ी मुश्किल से हम लोग मिल सके। बहुत समय तक जीजी इस अनुभव को संजोए रहीं। मैंने हमेशा जीजी को बहन के नज़रिए से ही देखा। लेकिन विश्वविद्यालय में कदम रखने के बाद, जब सबसे पहले विज्ञान संकाय के पुस्तकालय में कदम रखा, तब दूसरों के नज़रिए का पता चला। शायद ही कोई पुस्तक होगी जिसमें जीजी की सुंदरता की तारीफ न हो। एक भी पुस्तक अछूती नहीं थी। मैं फिर कभी पुस्तकालय नहीं गया, न वहां से कोई भी पुस्तक ली। 1960 के दशक में लल्ला मामा कुछ साल हमारे साथ थे। उन्होंने जीजी को गाड़ी चलाना सिखाया। कार चलाने की प्रैक्टिस के लिए हम लोग जीजी के साथ अक्सर संगम की तरफ चले जाते थे। वहां अजीब तरह की गंध रहती थी, जिसे हम इस इत्र नौसादर कहते थे। घूमने में अक्सर ज़्यादा लोग होते थे। मुझे और दादा को तो कभी कार की डिक्की में तो कभी कार के ऊपर कैरियर पर बैठना पड़ता था। बहुत जल्द ही जीजी कार चलाने में माहिर हो गई। फिर तो जब भी जीजी और अम्मा को साथ साथ सिविल लाइन्स जाना होता था, तो जीजी कार से ही चली जाती थी। कभी कभी जीजी विश्वविद्यालय कार चला कर जाती थी। यह वह समय था जब विश्वविद्यालय में कुछ टीचर ही कार से आते थे, विद्यार्थियों में तो शायद कोई भी नहीं। मैं नहीं जानता कि कभी कोई लड़की कार चलाकर विश्वविद्यालय गई होगी। जीजी कार चलाती थीं, सुंदर थीं, उनके पास पहनावों का भंडार था। मेरी याददाश्त में उन्होंने कभी कोई साड़ी या सलवार कुर्ता दूसरी बार नहीं पहना। वे लड़कों से बात नहीं करती थीं, इसलिए घमंडी होने का तमगा लगा। लेकिन वे घमंडी नहीं थी, घमंड तो छू भी नहीं गया था। बस उस समय हमारे कस्बे में लड़के लड़कियों से बातचीत करने का रिवाज कम था। जीजा जी पहले आर्मी में थे, उसके बाद सिविल सेवा में आए। जब जीजी से शादी की बात चली, तब वे ट्रेनिंग कर रहे थे। जीजी के साथ अधिकतर लड़के वहीं थे। उन्होंने जीजा जी को
जीजी की अलग तरह की धारणा बताई। लेकिन शादी के बाद तो जीजा जी समझ ही गए। यह सब और कुछ मेरी जीजी के खास रिश्ते की बात अगली बार करूँगा। एंड दिस इज हाउ बेसिकली ही एंड्स द आर्टिकल। सो द आइडिया बिहाइंड शेयरिंग दिस आर्टिकल वॉज नॉट जस्ट टू शेयर थिंग्स अबाउट माई मदर, बट एज आई सेड, टू जेंटली अर्ज यू टू स्पेंड टाइम विद योर पेरेंट्स एंड टॉक टू देम। दैट इज ऑल दे वॉन्ट फ्रॉम अस, एंड विद द होप दैट यू आर लुकिंग फॉरवर्ड टू अ ब्यूटिफुल फ्यू आवर्स विद देम। दिस इज श्वेता सिंह साइनिंग ऑफ। टिल वी मीट अगेन गाइज ऑन द एयर। बाय।